जहनी थकावट कैसे दूर करें किसी भी नाशगवार बात को सुनना और महसूस करना हमें पसंद नहीं होता और अगर किसी ऐसे वाक्य से इंसान गुजरे जहाँ अपने मिजाज के बरक्स बात को बर्दाश्त करना पड़े तो इंसान जहनी तनाव का शिकार हो सकता है मुसलसल मनफी ख्याल का गलबा जहनी थकावट का सबब बनता है जहनी तनाव को कम करने या इससे बचने के लिए हम चंद एहतियाती तदाबीर अख्तियार कर सकते हैं जब भी गुस्सा महसूस हो गहरी सांस लीजिए और फिर खारिज कर दें। ये अमल तीन दफ़ा दोहराएं इससे जहनी दबाव और गुस्सा कम होने लगता है अपने हाथों को एक दूसरे से फौरी तौर पर रगड़ें हाथ गर्म होंगे और खून का बहाव कदरे सुस्त होगा और गुस्सा की शिद्दत में कमी वाक होगी। पानी पी लें या कुछ मीठा खा लें मूड में बेहतरी का बायस होगा जिस जगह खुशगवार बात हो रही हो वहाँ से हट जाएं। अपने लिए कुछ वक्त रोज़ाना ज़रूर निकालें जिसमें अपनी पसंद का कुछ खा लें अपने बनाओ सिंगार का कुछ काम कर लें या बच्चों के साथ खेल लें जो भी आपका दिल चाहे वो कर लें रोज़ाना चंद मिनट पौधों की देखभाल के लिए निकालें या फिर चंद मिनट घास पर नंगे पाँव वाक करें रिसर्च से साबित होता है कि मिट्टी में ऐसे अनासर मौजूद हैं जो आपके जिसम से टच होने पर जहनी तनाव में कमी का बायस बनते हैं बेलोस होकर दूसरों की मदद करें चाहे किसी छोटे से काम में ही क्यों ना हो इसे अपनी खुशी का सबब बनाइए दूसरों की मदद आपके सुकून का बायस बनेगी रोज़ाना की बुनियाद पर सदका ज़रूर करें मुस्कुराहट बेहतरीन सदका है मुस्कुराते रहें छोटी छोटी बातों पर खुश होना सीखें बड़े टारगेट सेट करने की बजाय छोटे टारगेट बनाइए और इनके पूरा होने पर इस खुशी को मनाएं सबसे अहम बात अपने आप को अहमियत दें खुद से मुहब्बत करें मस्बत सोचें बसबत बस सोच के लिए मनफी सोचों को दिमाग से बाहर फेंकें अंदर की तलखी को कम करने की पूरी कोशिश करें जब तक हम खुद को अहम नहीं जानेंगे तब तक दूसरों के सामने अपनी अहमियत नहीं बढ़ा सकते दूसरों की ऐसी तमाम बातों को अहमियत ना दें जो आपके लिए परेशानी का बायस हो इग्नोर करना सीखें और अपने हक के लिए खुद को मजबूत बनाए अल्लाह आपका और हम सबका हम ही नासर हो आमीन सुमीन